Welcome, student. In this session, we will study mutual induction and coefficient of mutual induction and EMF induced due to mutual induction. So let's begin with it. Mutual induction. इससे पहले हम इसे स्टार्ट करें, हमें इस बेसिक फंडामेंटल को समझना चाहिए. इन द प्रोसेस ऑफ इन द फिनोमेना ऑफ म्यूचुअल इंडक्शन जनरली वी हैव टू कॉइल्स. दे आर नोन एज प्राइमरी कॉइल एंड सेकेंडरी कॉइल. सो लेट्स ड्रॉ द कॉइल फर्स्ट. This first coil is connected with rheostat and a battery. And the second coil is kept very close to the first coil. And the second coil is not connected with any kind of battery. What happens if we pass the current through the first coil? Due to this current, magnetic lines of forces are generated. And these magnetic lines of forces will cut the plane of first coil as well as will cut the plane of second coil. Why it will cut the plane of second coil? Because second coil is kept very close to the first coil. So if we change the current in first coil, what will happen? If we will change the current in first coil, the strength of magnetic field intensity will change. As a result of this change in magnetic field intensity, magnetic lines of forces will change. It depends. If we increase the current, then number of magnetic lines of forces will increase. If we decrease the current, then number of magnetic lines of forces will decrease. So I am talking, if we change the current in first coil, what will happen? The flux of first coil as well as the flux of second coil, both the coil will have change in flux. And we know it from the Faraday's laws of electromagnetic induction. Whenever the magnetic flux linked with the coil changes, an EMF is set up in the coil. So as we were discussing, the current in first coil is changed, the flux of first coil as well as flux of second coil will change. So in first coil, the EMF will be induced due to self-induction. And in second coil, the EMF will be induced due to mutual induction. So EMF induced in the neighboring coil. So we can say that, so EMF induced in the neighboring coil due to the change in one coil causes an EMF to be set up in the second coil, and this process is called mutual induction. So first coil is generally named as primary coil, whereas second coil is named as secondary coil. So let's write about it. If we place two coils near each other, and pass electric current in one of them, then both the coils, ye hame likhna chahiye, then both the coils are linked with magnetic flux.
magnetic flux. If we change the current flowing through the coil, then magnetic flux of both the coils changes. And EMF is induced in both the coils. EMF is induced in both the coils. The EMF induced in the second coil due to the change of current in first coil is called mutual induction. So this is enough for writing. The first coil is called, एक और पॉइंट लिख लेते हैं. The first coil is called primary coil. Whereas second coil is called secondary coil. तो मुझे लगता है कि ये अब आपको बिल्कुल क्लियर हो जाना चाहिए. तो phenomena of mutual induction will only take place when two coils are kept very close to each other. एक तो ये बात आप समझ लीजिए, इसको नोट कर लीजिए अच्छे से. And if we change the current flowing through one of the coil in which we change the current is called primary coil. So the flux of magnetic flux of neighboring coil changes, and due to the change in magnetic flux of neighboring coil, an EMF is induced in the neighboring coil. This process is called mutual induction. The first coil in which we change the current is called primary coil. The second coil in which the EMF is set up is called secondary coil. It's called secondary coil. अब आप इसको student अच्छे से note कर लें. तो मुझे लगता है कि अब आपको phenomena of mutual induction बिल्कुल clear हो जानी चाहिए. It should be very clear to you. And please note it down properly. और हमने यहाँ बहुत easy language use करी है इसको समझने के लिए. लेकिन phenomena of mutual induction तो तभी होगी when two coils are kept very close to each other. And secondly, यहाँ पे एक ideal concept believe की गई है, assume की गई है. Whatever the magnetic flux the primary coil has, the same magnetic flux the secondary coil also has. हालांकि प्रैक्टिकली ऐसा होता नहीं है कि जितना प्राइमरी का फ्लक्स हो उतना ही सेकेंडरी का फ्लक्स हो. तो सेकेंडरी का फ्लक्स डेफिनेटली प्राइमरी के फ्लक्स से कुछ ना कुछ कम होता ही है. बट यहाँ पर हम आइडियली मानते हैं कि जितना प्राइमरी कॉयल का मैग्नेटिक फ्लक्स है उतना ही सेकेंडरी कॉयल का मैग्नेटिक फ्लक्स होगा.
इसे आप नोट कर लीजिए, तो फिर हम आगे बढ़ते हैं। ओके, तो अब हम इसको क्लियर करने जा रहे हैं स्टूडेंट। ओके, सो लेट्स क्लियर इट। अब हम बात करेंगे कोफिशियंट ऑफ म्यूचुअल इंडक्शन की। कोफिशियंट ऑफ म्यूचुअल इंडक्शन, कोफिशियंट ऑफ म्यूचुअल इंडक्शन। लेट अ करंट आई पी, पी स्टैंड्स फॉर प्राइमरी एम्पियर, फ्लो इन द प्राइमरी कॉइल, इन द प्राइमरी कॉइल, फ्लो इन द प्राइमरी कॉइल। लेट ड्यू टू दिस करंट, लेट ड्यू टू दिस करंट द मैग्नेटिक फ्लक्स, द मैग्नेटिक फ्लक्स लिंक्ड विथ ईच टर्न, मैग्नेटिक फ्लक्स लिंक्ड विथ ईच टर्न ऑफ द सेकेंडरी कॉइल B phi s, B phi s. If ns be the number of turns of secondary coil, number of turns of secondary coil, then the total magnetic flux, ध्यान दीजिएगा, total magnetic flux linked with the secondary coil will be equal to ns phi s. As we know, that magnetic flux of secondary coil depends upon the current, depends upon the current flowing through the primary coil. तो स्टूडेंट हमेशा मुझसे पूछते हैं कि सर आप इतना लिखवाते क्यों हैं? क्योंकि मेरा ऐसा मानना है अच्छे नोट्स ही अच्छे स्कोर की फाउंडेशन होते हैं। और यहाँ पे कोई हमें पॉपुलरिटी के लिए इन क्लासेस को किसी यूट्यूब पे पब्लिश नहीं करना है। हमें यहाँ पे इस बात का ध्यान रखना है कि अगर कोई भी स्टूडेंट इस वीडियो लेक्चर को देख रहा है तो उसकी जो प्रिपरेशन है वो टोटल वे में हो, उसके पास नोट्स भी हो, उसके पास अंडरस्टैंडिंग ऑफ सब्जेक्ट भी हो,
और वो कंफर्टेबल हो, इसलिए लिखना बहुत जरूरी है, फ्लोइंग थ्रू द प्राइमरी कॉइल. सो वी कैन राइट एन एस फाइव एस इक्वल इज प्रपोर्शनल टू आई पी. सो एन एस फाइव एस इज कॉल्ड एम आई पी. एम आई पी, सो एम इज कॉल्ड कोफिशियंट ऑफ म्यूचुअल इंडक्शन. कोफिशियंट ऑफ म्यूचुअल इंडक्शन. तो ये चीज देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ये जो कंसेप्ट है आपकी एन एस फाइव एस इज इक्वल टू एम आई पी, इट शुड बी नोटेड वेरी इंपॉर्टेंट एंड गिव इट इम्पोर्टेंस. तो अगर आपको म्यूचुअल इंडक्शन बिटवीन टू कॉइल्स कैलकुलेट करना है तो आपको इस फॉर्मूले का यूज करना पड़ेगा. एन एस का मतलब है नंबर ऑफ टर्न्स इन द सेकेंडरी कॉइल, फाइव एस द फ्लक्स ऑफ वन टर्न ऑफ सेकेंडरी कॉइल, एंड आई पी इज द करंट फ्लोइंग थ्रू द प्राइमरी कॉइल. तो यहां से हम एक और चीज भी तो लिख सकते हैं, एम कैन बी रिटन एज, वेट ए मिनट, एन एस फाइव एस अपॉन आई पी. इस चीज को भी हम यहां लिख सकते हैं, तो आप इसे अच्छे से नोट कर लीजिए. एंड आई एम वेरी श्योर कि अब तक आपको एक बहुत सिंपल इंटरेस्टिंग कंसेप्ट ऑफ म्यूचुअल इंडक्शन बिल्कुल समझ में आ गई होगी. और हमेशा इस बात का ध्यान रखिए कि जो फाइव एस है वो फ्लक्स ऑफ वन टर्न है, दैट इज द फ्लक्स ऑफ वन टर्न. तो इसको स्टूडेंट आप नोट कर लीजिए, दैट इज द फ्लक्स ऑफ वन टर्न, एंड आई पी इज द करंट फ्लोइंग थ्रू द प्राइमरी कॉइल. ओरिएंटेशन ऑफ कॉइल भी बहुत इंपॉर्टेंट है, कॉइल्स आर केप्ट वेरी नियर टू ईच अदर, सो वी शुड ऑलवेज मेक एन अरेंजमेंट कि द मैग्नेटिक फ्लक्स पासिंग थ्रू द प्राइमरी कॉइल शुड बी इक्वल टू द मैग्नेटिक फ्लक्स कटिंग द सेकेंडरी, कटिंग द प्लेन ऑफ सेकेंडरी कॉइल. तो अब आपने इसे नोट कर लिया होगा, ये अब आपके एक अच्छे नोट्स बन गए हैं. तो आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स, अगली कंसेप्ट पे आते हैं. EMF induced. Due to mutual induction. So, using Faraday's law. We know that ES can be written as minus d dt of phi total. ध्यान दीजिएगा, मैंने लिखा total magnetic flux. And we know that the phi total can be written as ns phi s. So we will write ES equal to minus d dt of ns phi s. But ns phi s can be written as MIP. हम उसको लिख सकते हैं MIP. So ES will be minus d dt of MIP. So M, because M is constant, so M will go out of the sign of d dt minus M dIP by dt.
और डीआईटी बाय डीटी क्या हो गया, रेट ऑफ चेंज ऑफ करंट इन प्राइमरी कॉइल। अब कई बार एग्जामिनेशन में ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं, फाइंड द इंड्यूस करंट इन सेकेंडरी कॉइल, तो क्या करेंगे, तो उसका भी हमारे पास जवाब है यूजिंग द ओम्स लॉ। फॉर सेकेंडरी कॉइल, ठीक है, तो हम सेकेंडरी कॉइल के लिए ओम्स लॉ यूज कर लेते हैं। तो ई एस कैन बी रिटन एस आई एस आर एस इक्वल टू माइनस एम डी आई पी बाय डी टी। सो आई एस इक्वल टू माइनस एम अपॉन आर एस डी आई पी बाय डी टी। और डेफिनेटली आर एस रेजिस्टेंस ऑफ सेकेंडरी कॉइल, रेजिस्टेंस ऑफ सेकेंडरी कॉइल। और आई एस तो डेफिनेटली आप समझते हैं करंट इंड्यूस इन द प्राइमरी कॉइल। तो ये फॉर्मूला आपको स्टूडेंट अब याद रखना है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है। इसको भी याद रखिए और इसको भी याद रखिए। तो आप इन दोनों फॉर्मूले की मदद से आप इंड्यूस ईएमएफ और इंड्यूस करंट दोनों को क्या कर सकते हैं, कैलकुलेट कर सकते हैं। और आई एस इंड्यूस करंट इन सेकेंडरी कॉइल, वेयर ईएस इज द इंड्यूस ईएमएफ इन सेकेंडरी कॉइल। अब आप चाहें तो कहीं यहां पर हम इसको लिख भी सकते हैं, आई एस इंड्यूस करंट इन सेकेंडरी कॉइल। And yes, induced EMF in the secondary coil. तो कंसेप्ट क्लियर हो गई होगी, सेकेंडरी कॉइल में ईएमएफ म्यूचुअल इंडक्शन के कारण सेकेंडरी कॉइल में ईएमएफ कब इंड्यूस होगा, जब प्राइमरी कॉइल में करंट चेंज होगी। तो इस तरह से हम इंड्यूस ईएमएफ को कैलकुलेट कर सकते हैं। अब देखिए, अब हम एक बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट पे काम करेंगे, इसको आप नोट कर लीजिए अच्छे से एंड मेक प्रॉपर नोट्स, क्योंकि नोट्स ही काम आते हैं। जब हम हमारे पास एक महीना बचता है एग्जामिनेशन का, तो हमें नोट्स का रिवीजन करने में हेल्प होती है। तो ये क्लियर हो गया होगा स्टूडेंट, इसलिए मैं लिखवाता हूँ, क्योंकि मेरा मानना है कि जब हम लिख लेते हैं तो हम लिखते भी हैं, सुनते भी हैं और समझते भी हैं, तो हमारी मेमोरी में वो ऐसी चीजें ज्यादा लंबे टाइम तक स्टे करती हैं। तो इसको क्लियर कर रहे हैं स्टूडेंट्स। देखिए अब अगली हेडिंग, म्यूचुअल इंडक्टेंस बिटवीन टू सर्कुलर कॉइल्स। अब हम जैसा कि जानते हैं, मैग्नेटिक फ्लक्स ऑफ वन टर्न ऑफ सेकेंडरी कॉइल हम लिख सकते हैं फाई एस। पर मैग्नेटिक फील्ड किसने प्रोड्यूस करी, प्राइमरी ने, एरिया किसका कट हुआ, सेकेंडरी का।
So phi s can be written as bp into as, bp into as. आप देखिए, बोथ द कॉइल्स आर सर्कुलर कॉइल, तो सर्कुलर कॉइल के सेंटर पे मैग्नेटिक फील्ड होगी म्यू जीरो अपॉन टू एन पी आई पी अपॉन आर पी, इस तरह इंटू ए एस. ए एस को आप लिख सकते हैं पाई आर एस स्क्वायर. एस स्टैंड्स फॉर सेकेंडरी एंड पी स्टैंड्स फॉर प्राइमरी. अब देखिए यूजिंग द फॉर्मूला, एम आई पी कैन बी रिटन एज एन एस फाइव एस. सो वी विल राइट एम आई पी एन एस फाइव एस म्यू जीरो अपॉन टू एन पी आई पी अपॉन आर पी इंटू पाई आर एस स्क्वायर. अब देखिए, अब हम कैंसिल कर सकते हैं, आई पी विल बी कैंसल्ड, तो म्यूचुअल इंडक्टेंस हमें मिलेगा एम इक्वल टू म्यू जीरो पाई बाय टू एन पी एन एस आर एस स्क्वायर अपॉन आर पी. तो यहां से हम दो कंक्लूजन निकाल सकते हैं. पहला, एम इज प्रोपोर्शनल टू एन पी इंटू एन एस. अगर हम प्राइमरी कॉइल और सेकेंडरी कॉइल के नंबर ऑफ टर्न्स का प्रोडक्ट चेंज करेंगे तो म्यूचुअल इंडक्टेंस चेंज हो जाएगा. अब जैसे एग्जांपल मान लीजिए एनपी 10 है, और एनपी कितना है 10 है, और एनएस कितना है 5 है, तो 10 इंटू 5 कितना हुआ 50. और मान लीजिए एनपी को हमने 25 कर दिया और एनएस को 2 कर दिया, तो एनपी इंटू एनएस कितना होगा, फिर से एनपी को 25 और एनएस को 2 कर दिया, तो एनपी इंटू एनएस कितना होगा 50. तो म्यूचुअल इंडक्टेंस चेंज नहीं होगा. म्यूचुअल इंडक्टेंस एनपी और एनएस को चेंज करने से चेंज नहीं होगा. म्यूचुअल इंडक्टेंस तभी चेंज होगा जब प्रोडक्ट की वैल्यू एनपी इंटू एनएस की वैल्यू चेंज होगी. अब सेकंड फैक्टर है दैट म्यूचुअल इंडक्टेंस इज प्रोपोर्शनल टू आर एस स्क्वायर अपॉन आर पी. इसका मतलब यह है कि प्राइमरी की रेडियस, प्राइमरी कॉइल की रेडियस कम होनी चाहिए और सेकेंडरी कॉइल की रेडियस ज्यादा होनी चाहिए. प्राइमरी कॉइल की रेडियस कम होनी चाहिए और सेकेंडरी कॉइल की रेडियस क्या होनी चाहिए, ज्यादा होनी चाहिए, ज्यादा होनी चाहिए, तब हम म्यूचुअल इंडक्टेंस बिटवीन टू सर्कुलर कॉइल्स को चेंज कर सकते हैं. तो इसे आप अच्छे से नोट कर लीजिए, और ये बड़ा इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, इसको हमेशा हमें ध्यान रखना है. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. इंपॉर्टेंट है, इसको आप हमेशा क्या रखिए, ध्यान रखिए और इसको नोट कर लीजिए. एंड इट इज बेटर एडवाइस है, ये फॉर्मूला भी आपको याद रहना चाहिए, म्यू जीरो अपॉन टू पाई एन पी एन एस इंटू आर एस स्क्वायर अपॉन आर पी. आर एस स्क्वायर अपॉन आर पी, पी स्टैंड्स फॉर प्राइमरी एंड एस स्टैंड्स फॉर सेकेंडरी. अच्छे से नोट करिए, इस पर काफी फर्स्ट और सेकंड अप्रोच पे काफी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस बनते हैं और पूछे भी जाते हैं. और सेकेंडली, आप इतना तो जानते ही हैं कि म्यू जीरो को जब भी हमें जरूरत पड़ेगी तो हम लिख सकते हैं 4 पाई इंटू 10 to the power -7. और अप्रोक्सीमेट कैलकुलेशन के लिए हमेशा मैं आपको एक बात बताता हूँ कि पाई स्क्वायर इज अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू 10. ये हमें हमेशा याद रहना चाहिए, हमेशा हमें इन चीजों को याद रहना चाहिए. ये आपने नोट कर लिया, तो देखिए कितना इंटरेस्टिंग चैप्टर है, बहुत आसान है. उसका अगर हम कॉन्सेप्ट समझ लें तो हम बहुत आसानी से कैलकुलेट कर सकते हैं. यहाँ पर हमारे को न्यूमेरिकल्स भी मिल सकते हैं और बहुत कुछ मिल सकता है. इसे आप अच्छे से नोट कर लीजिए और इम्पोर्टेंट मार्क कर लीजिए. तो इसको आप क्लियर कर रहे हैं स्टूडेंट्स, और आज का सेशन यहीं एंड करते हैं. अगले सेशन में फिर मिलेंगे,
or inductance in series, inductance in parallel, mutual inductance between two coaxial solenoids, ये सब पढ़ेंगे.